أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نحمد ونصلي على رسوله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. عزيز طالب علم، welcome to you, all of you, in my first class, Introductory Mathematics. This is the first lecture on Introductory Mathematics. So first I will talk to you about myself, about certain things. میرا خیال ہے سب سے پہلے میں اپنا انٹروڈکشن کرا دوں. مائی نیم از تنویر صادق. پہلے بھی آپ سے میری ملاقات ہے اس لیے میں دوبارہ پھر بھی بتا رہا ہوں. تنویر صادق از مائی نیم. آج کے جو کاغذی دور ہے اس کے حساب سے بہت پڑھا لکھا تو نہیں ہوں، لیکن بہرحال اتنا ہے کہ میں ایم ایس سی، بی ایس سی اور ایف ایس سی کو پچھلے 45 سال سے پڑھا رہا ہوں اور الحمدللہ بڑی کامیابی سے پڑھا رہا ہوں. 1974 میں میں نے ایم ایس سی کی قائد اعظم یونیورسٹی سے. اس وقت اس کا نام اسلام آباد یونیورسٹی تھا، اور 74 کے آخر میں میں نے ٹیپسیکالج جوائن کیا ایز لیکچرر. 5 سال وہاں رہا ہوں. پھر میں نے 16 سال سائنس کالج پڑھایا عبادت روڈ پہ. آخری 6-7 سال میں نے سائنس ایجوکیشن کالج میں گزارے ہیں، جو بیسیکلی ٹیچر ٹریننگ کے حوالے سے جانا جاتا ہے. وہاں میں نے ٹیچر ٹریننگ بھی کی، بہت سا لرن کیا. وہ پرانی بات ہے جس میں ہم دعویٰ کرتے تھے کہ ٹیچر از اے اتھارٹی ٹو ٹیچ. نہیں، تعلیم وہ ہے جس میں باپ بیٹا پوتا سب ایک دوسرے کو سکھا رہے ہوتے ہیں اور ایک دوسرے سے سیکھتے ہیں. اور اچھا ٹیچر وہ ہوتا ہے جو خود ہر وقت لرننگ پروسیس میں رہتا ہے. دس از مائی فیتھ، میرا ایمان ہے. چانچہ وہاں سے میں نے بہت کچھ سیکھا. 50 پلس سے ہی تھی جب میں نے 2001 کے آخر میں پری میچور ریٹائرمنٹ لے لی. 2002 کے آخر یا 2003 کے شروع میں میں نے پنجاب یونیورسٹی پارٹ ٹائم ٹیچر کے طور پہ جوائن کیا، اور آج 18-19 سال ہو گئے ہیں میں کنٹینیوسلی اس یونیورسٹی سے بستا ہوں. ڈپارٹمنٹ بدل تو رہے ہیں لیکن یونیورسٹی نہیں بدلی. I'm still continuing. رب العزت کہیں نہ کہیں سبب بنا دیتا ہے اور میں چلتا رہتا ہوں. کہیں کہیں ادھر ڈوبے ادھر نکلے، اس طرح کی صورت ہے. کبھی میں کسی کو پسند نہیں آتا، کبھی کوئی مجھے پسند نہیں آتا، کبھی حالات سازگار نہیں ہوتے، ڈپارٹمنٹ بدل جاتا ہے. چلے بہرحال، لیکن الحمدللہ چل رہا ہے کام. ٹو ٹیچ، ٹیچنگ از مائی پیشن. مجھے شوق ہے پڑھانا. میں سارا دن چھوٹی چھوٹی بات کام کروں تھک جاتا ہوں، لیکن ٹیچنگ واحد کام ہے جو میں کروں تو میں کبھی نہیں تھکتا. آئی لو ٹو ٹیچ. تو آج آپ کیا کہا جائے کہ آپ کے پاس میں آ گیا ہوں. تو اب میرا یہ چھوٹا سا انٹروڈکشن تھا. میرے بارے میں کچھ اور پوچھنا ہو تو یو آر ویلکم. کھلی کتاب کی طرح ہوں، جب مرضی جو مرضی پوچھیں. کچھ چیزیں، میرا سبجیکٹ میتھمیٹکس ہے. یہ دنیا کا آسان ترین سبجیکٹ، اس سے آسان کوئی سبجیکٹ نہیں. یہ بلٹ ان ہے. بچہ پیدا ہوتا ہے نا تو اس کی ماں فیصلہ کرتی ہے کہ اسے 4 گھنٹے بعد دودھ پلانا. بچہ 4 گھنٹے بولتا نہیں، 4:15 ہوتے ہیں نا تو بچہ رونا شروع کر دیتا ہے. اس کا مطلب ہے اس نے ٹائم کو میئر کر لیا، کاؤنٹنگ کر لیا اس ڈیوریشن کو. چنانچہ وہ شور مچانا شروع ہو گیا، ماں کو بتا رہا ہے کہ 4 گھنٹے ہو گئے. تو میتھمیٹکس، دس از میتھمیٹکس. کیا چیز ہے میتھمیٹکس؟ کاؤنٹنگ ہے، میئرمنٹ ہے، ارینجمنٹ ہے، سمپل سمپل چیز ہے. تو یہ بلٹ ان ہے دماغ میں، تو ایسی چیز سے کیوں ڈرنا جو رب العزت نے آپ کو بلٹ ان عطا کی ہے. تو میتھمیٹکس بڑا فرٹائل سبجیکٹ ہے، بڑا اچھا سبجیکٹ ہے، یہ برا نہیں ہے. ہاں ایک چیز ہے، ماحول برا ہوتا ہے، اساتذہ، میں خود بھی ٹیچر ہوں لیکن بہرحال کچھ کمی ہوتی ہے ٹیچر میں، اسکول انسٹیٹیوشنس بری ہوتی ہیں، یہ وجہ ہوتی ہے. ورنہ سبجیکٹ سارے اچھے ہوتے ہیں. جو ٹیچر آپ کو محنت کر کے پڑھا دے وہ سبجیکٹ آپ کے لیے بڑا اچھا ثابت ہوتا ہے. تو انشاءاللہ میری طرف سے آپ کوتاہی محسوس نہیں کریں گے. تو چند اور باتیں میں آپ سے کرنا چاہتا ہوں. بچے 3 طرح کے ہوتے ہیں، بعض سلو لرنر ہیں، بعض نارمل ہیں، ایوریج.
बस फास्ट लर्नर। टीचर को तीनों बच्चों के लेके चलना होता है, फास्ट को भी, नॉर्मल को भी और स्लो लर्नर्स को भी। फिर हर बच्चे का अपना बैकग्राउंड है, उस बैकग्राउंड की वजह से पास बड़े बोल्ड होते हैं, पास बड़े शाही होते हैं। बैकग्राउंड भी डिफरेंट है, शहरी बैकग्राउंड वाले का और बिहेवियर होता है, गांव वाले का और बिहेवियर होगा, पॉश इलाकों के लोगों का और बिहेवियर है, जो बैकवर्ड इलाकों से आते हैं उनके अपनी आदत होती है। बाज ऐसे इलाकों से आते हैं जहाँ लड़ाई झगड़े बहुत होते हैं, वो लड़के जंगजू किस्म के होते हैं, उनके मिजाज में धीमापान होता ही नहीं, बाज बड़े डिप्रेस्ड होते हैं। तो ये कई चीजें होती हैं। तो मैं इक्वालिटी ऑफ एजुकेशन पे बिलीव नहीं करता। इक्विटी ऑफ एजुकेशन, फर्क क्या है? इक्वालिटी ऑफ एजुकेशन में आप हर बच्चे को एक जैसी तालीम देते हो, यू आर नॉट कंसर्न विद इट कि वो कामयाब होता है, फेल होता है, पास होता है। इक्विटी ऑफ एजुकेशन में आप बच्चे को उसी हिसाब से खुराक देते हो, उसी हिसाब से पढ़ाते हो जिसकी जितनी उसे जरूरत है, और इस तरह पढ़ाते हो कि वो हर सूरत में कामयाब। मेरे नजदीक बच्चे का फेल होना टीचर का फेल हो जाना, और मैं पूरी कोशिश करता हूं कि बच्चा जिस हद तक, मैं प्रोटोकॉल पे भी बिलीव नहीं करता, बच्चे को पढ़ाता हूं, आई विश कि वो पूछे, बार बार पूछे, ठीक। और वो जितना पूछता है ना वो उतना ही। एजुकेशन जो है ना, आज कहते हैं ये है कि एजुकेशन क्या चीज है, एजुकेशन वो प्रोसेस है जो आपको कंटिन्यूसली एक ऐसी हालत में ले जाता है कि आप जिस चीज को देखते हो फौरन सोचते हो ये कैसे है, क्यों है, किस तरह है, और उसके बारे में पूछते हो। दिस इज एजुकेशन। अभी मैं इसके बारे में डिटेल से भी बात करूंगा, तो आई विश कि आप सवाल जो आप करें, बातें करें, और उसके बाद मैं उसी हिसाब से एक्सप्लेन करूंगा। तो मैं इक्विटी ऑफ एजुकेशन पर बिलीव करता हूँ, इसलिए मैं थोड़ा सा आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि थोड़ा थोड़ा अपना इंट्रोडक्शन मुझे ईमेल कर दें, विद योर बैकग्राउंड, घर के हालात तक भी थोड़ा बहुत अगर टच दे दें ताकि मुझे पता चले, लेकिन इट विल बी अ कॉन्फिडेंशियल बिटवीन यू एंड मी, किसी तीसरे को बताने की जरूरत नहीं। आपकी जो मजबूरियां, आपकी जो लिमिटेशन है, आप में जो खूबियां हैं, आपकी फैमिली में जो अच्छाइयां बुराइयां हैं, वो सारी उसी हिसाब से मुझे थोड़ा थोड़ा लिख के देखें, और मैं इंशाल्लाह कोशिश करूंगा कि आप मेरे सब्जेक्ट में सारे के सारे पूरी तरह कामयाब। चंद बातें बड़ी क्लियर सी मैं आपसे करना चाहता हूं। एक तो ये है कि मैं जब आपका पढ़ाने आया हूं ना, तो मेरा और आपका एक तल्लुक कायम हो गया, एक रिश्ता है, एक रिलेशनशिप, क्या जो बाप और बेटे का होता है, जो बाप और बच्चे का होता है। बच्चे बापों का एहतराम करते हैं, बाप बच्चों से शफकत से, प्यार से, हमदर्दी से पेश आते हैं, यही रिश्ता है, और ये रिश्तों का तकाजा है। मैं आपके बाप की तरह हूं, मैं आपका उस्ताद हूं, आप मेरे बच्चों की तरह, रियल बच्चों की तरह मैं ट्रीट करता हूं। मैं ये नहीं कहता नाम, चनाचे मेरी ख्वाहिश है कि आप मेरा एहतराम करें और मुझसे यकीन रखें शफकत की, प्यार की। एक बात मैं आपको कहूंगा कि कोई ऐसी बात ना लिखें ना करें मेरे साथ जिससे, और मैं भी कोशिश करूंगा कोई ऐसी बात ना करूं जिससे हम एक दूसरे की नजरों से भेजें। एक तो ये बड़ी मोटी सी बात थी, दूसरा ये कि आई लव क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन आंसर वो चीज है जो आपके सब्जेक्ट को बेहतर करती है। पूरी क्लास को नर्चर करने के लिए जरूरी है कि बच्चा, एक बच्चा सवाल करे, सारों को महसूस हो, वो सारे क्लियर होंगे। बाद में बच्चे शाही होते हैं, कहते हैं कि नहीं मैंने सवाल नहीं करना, लोग क्या कहेंगे। भाई सन करो बेटा, सवाल करो, इसलिए कि वो जिनके बारे में तुम सोच रहे हो ना कि वो क्या कहेंगे, उन्हें भी ये नहीं पता होता, सारे शर्मा के। तो बोल्ड थोड़े से हो, जो आपको नहीं समझ आया नहीं समझ आया, आप सवाल करो, सवाल करना आपका हक है और उसका जवाब देना मेरा फर्ज है। अगर आप सवाल नहीं करते तो आप अपना हक इस्तेमाल नहीं कर रहे, अपने साथ ज्यादती कर रहे, और अगर मैं जवाब नहीं दे रहा तो मैं अपना फर्ज पूरा नहीं कर रहा।
और इंसान का रिज्क उस वक्त ही हलाल होता है जब वो पढ़ाने वालों को सेटिस्फाई पूरी तरह कर दे। तो भाई शान, आई लव इट। मुझे एक वाक्य याद आ गया, मैं अमूमन बच्चों को सुनाता हूँ। हजरत राबिया बसरी की उम्र सिर्फ 14 साल थी, हसन बसरी 82 साल के बुजुर्ग थे और अजीम उस्ताद थे। राबिया बसरी लर्न के लिए उनकी महफिल में जाना शुरू हुई। उन दिनों पढ़ाने का अपना अंदाज था, टीचर 10-15 मिनट एक मखसूस मजमून पे रोशनी डालता है, सामने 8-10 शागिर्द, शागिर्द इतने ही 10-15-20 बढ़ जाता है, ये बहुत बड़ी तादाद होती थी। आप देसी स्कूलों की तादाद देखें, पंजाब में अंग्रेजों के आने से पहले 4 स्टूडेंट 3 स्टूडेंट एक उस्ताद लगा है वो, तो इसी तरह सारे जो बड़े बड़े उस्ताद थे जैसे वहां 10-15-20 बच्चे होते थे। तो वो 15-20 मिनट में लेक्चर देना, फिर स्टूडेंट्स ने उसी मौजू पे सवाल करने। अच्छा, पीछे वेपना पब्लिक बैठी होती थी, लोग देखने आते थे। इन लोगों का एहतराम इसीलिए था कि लोग उनकी गुफ्तगू से बहुत चीजें अखज करते थे। लोग नहीं बोलते थे, कोई कहना चाहे पूछना चाहे तो पूछ ले, लेकिन लोग बाकायदा क्लास का हिस्सा नहीं होते थे पीछे। तो राबिया बस्ती उस क्लास में जाती तो उस क्लास में बड़ा मजा आता सारों को, बड़े खूबसूरत क्वेश्चन वो करती, हसन बस्ती भी एंजॉय करती। तो कभी कभी राबिया बस्ती क्लास में नहीं आती, लोगों ने कहा, तो उस दिन हसन बस्ती करते कि वो क्लास ही में ना आते, क्लास पोस्टपोन कर देते। लोगों ने कहा कि वो इतनी छोटी सी बच्ची है, वो नहीं आती तो आप क्या करते हैं कि उस दिन क्लास ही नहीं लेते, ये तो बड़ी ज्यादती है, हम बड़े लोग आके बैठे होते हैं। तो हंसने लगे, कहते हैं एक हाथी के लिए मैंने जो गजा तैयार की है वो चींटियों पर कैसे बांटू। तो माई स्टूडेंट्स, माई लव्स, माई सन, सिंपल सी बात यह है कि अच्छा स्टूडेंट अच्छे उस्ताद का असर होता है, उस्ताद उससे सीखता है, वो उस्ताद से सीखते हैं। तो मैं आपसे लर्न करूंगा, आप मुझसे लर्न करें। तो मेरा ख्याल है अब हम शुरू करते हैं बाकायदा अपना सब्जेक्ट हम कल से शुरू करेंगे, लेकिन कुछ बेसिक चीजें, बुनियादी चीजें, मैंने कहा ना कि मैं जीरो से बल्कि माइनस से शुरू करता हूँ। मुझे ये अच्छा नहीं लगता कि कोई बच्चा कहे कि जी मैं सर फलां चीज पढ़ के नहीं आया। कोई बात नहीं, नहीं पढ़ के, मैं माइनस से शुरू कर रहा हूँ और हर चीज एक्सप्लेन करूंगा। जहां पे आप फंस जाते हैं शोर मचा दें, मुझे कहें कि ये एक्सप्लेन करो, मैं तब तक आगे नहीं चलूंगा जब तक आपको पूरी तरह एक्सप्लेन नहीं कर दूंगा, या मुझे जब पता चल जाएगा तो मैं कोशिश करूंगा कि आपको पूरी तरह एक्सप्लेन करूं जैसे भी मेरे मुझसे मुमकिन हो, और जहां तक मुझे नॉलेज होगा मैं पूरी तरह आप तक ट्रांसफर करने की कोशिश करूँगा। तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। हमें टीचर, टीचर क्या होता है? बड़ी सिंपल सी बात है, टीचर बड़ी डेफिनेशन है इसकी, जिसको देखो टीचर की नई डेफिनेशन देता है। बस कोटेशंस हैं जो लोग डेफिनेशन की जगह इस्तेमाल करते हैं, जैसे रविंद्रनाथ टैगोर ने एक बड़ी मशहूर कोटेशन है उसकी, उसने कहा है कि टीचर इज अ पर्सन हु बर्न्स हिज लाइफ लाइक ए कैंडल टू एनलाइटन द वे ऑफ अदर्स। उस्ताद वो शख्स है जो अपनी जिंदगी शमा की तरह जलाता है ताकि दूसरे उससे रोशनी पा सके। ये कोटेशन है, बहुत खूबसूरत कोटेशन है। लेकिन कोटेशन के अलावा डेफिनेशन भी 20 ही है, मैंने उनमें से एक आसान सी डेफिनेशन सेलेक्ट की है, बड़ी सादा सी डेफिनेशन है। टीचर इज अ पर्सन हु हैज सब्जेक्ट नॉलेज, प्रोफेशनल नॉलेज एंड प्रोफेशनल कैपेबिलिटीज। टीचर वो शख्स है जिसको मजमून पे अबूर हासिल है, जिसे पढ़ाने का फन आता है और जिसे उस फन पर अबूर है। टीचर वो शख्स है जो सब्जेक्ट जानता है, पढ़ाना जानता है और पढ़ाने के फन पर अबूर रखता है, उसके 2 पेज जानता है। बड़ी सिंपल सा डेफिनेशन। उसके बाद एजुकेशन आ गई। आमतौर पे आपने सुना होगा लोग कहते हैं जी वो एजुकेटेड तो है लेकिन उसे ट्रेनिंग कोई नहीं हुई। ट्रेनिंग तो आप तोते को दे दें,
एजुकेटेड तो नहीं होगा। बंदर को आप मदारी बड़ा चीजें सिखाता है, इज ट्रेंड। एजुकेशन एक पूरा लफ्ज है जो इंसानों के लिए मखसूस है। एजुकेशन का मतलब है एक अच्छा शहरी होना, अच्छा इंसान होता और अच्छी सिफतें किसी में होना। उसके लिए स्कूल जरूरी नहीं होते, स्कूल ना भी हो एजुकेशन आपकी वैसे भी होती है। और उसका सबसे बड़ा मंबा जो होती है ना, आपका घर होता है। जब बच्चा पैदा होने लगता है ना, तो कहते हैं उसकी 30% पर्सनैलिटी डेवलप हो गई होती है। ही इज एजुकेटेड अप टू 30%। उसके माँ बाप अगर झगड़ालू हैं तो देखें उसके चेहरे पे सलबटियां आपको नजर आए, बड़े हंसमुख हैं, हंसते खेलते रहते हैं बातें, तो वो चेहरा जरा हंसमुख होगा। मेरी उम्र में नहीं, वो तो मेरा तो चेहरा, मैं हंसूं भी तो अजीब सा लगता है कि शिद्दत कर्ब से कुमला गए हैं चेहरे के खतूत। तो बच्चा जो है ना, उसका चेहरा बता देता है कि उसके पेरेंट्स कैसे हैं। चनाचे इसका इम्पैक्ट होता है, वो 30% डेवलप होके आता है। जो बच्चा तीसरी चौथी तक, वो तीन चार साल तक की उम्र को पहुंचा है, तीसरे चौथे साल में उसकी शख्सियत 70% स्कूल आने से पहले डेवलप हो जाती है। 30% को उस्ताद पॉलिश करता है, बेहतर बनाने की कोशिश करता है, उसमें अमेंडमेंट होती है, लेकिन ज्यादा जो पर्सनैलिटी डेवलप हो जाती है बचपन में, वो उसकी बुनियाद के तौर पर चलती रहती है। तो एजुकेशन इज ए प्रोसेस दैट इनहांस अवर इंटेलिजेंस, और उसके लिए स्कूल की जरूरत नहीं। स्कूल जो है ना, उसका मेन पर्पज होता है कि आपके अंदर जो छुपी हुई सलाहियतें उन्हें एक्सप्लोर करे, उन्हें बाहर लाए, आप में जो खूबियां हैं ना उन्हें इस्तेमाल करने का आपको तरीका बताए। दिस इज द मेन पर्पज ऑफ स्कूल। एजुकेशन एक परफेक्ट लफ्ज है। इट इंक्लूड्स लिटरेसी, इट इंक्लूड्स ट्रेनिंग, एवरीथिंग दैट बिकम, एवरीथिंग इंक्लूडिंग दैट बिकम्स एजुकेशन। अब इसमें मैंने अभी एक कहा कि लिटरेसी, लिटरेसी इज एन एबिलिटी टू रीड राइट एंड काउंट, लिखने पढ़ने और गिनने की सलाहियत को हम लिटरेसी कहते हैं। लिटरेसी की जरूरत क्यों है? बड़ी सिंपल सी बात है कि हमारे बुजुर्गों ने कहते हैं बेहतरीन रास्ता वो है जो बुजुर्गों के नक्शे कदम पर चला जाए। अब बुजुर्गों के नक्शे कदम कहाँ आपको नजर आते हैं? आप एक गांव में जा रहे हैं, सामने किसी ने खेत जो है ना उसमें हल फेरा हुआ है या उसमें मट्टी मट्टी है, आप उसे क्रॉस करना चाहते हैं तो देखें मट्टी में आपका पैर धंस रहा है। आपको समझ नहीं आती कि अब क्या करूं। आप दाएं बाएं नजर डालते हैं तो एक जगह देखते हैं कि लोगों के फुटस्टेप्स हैं, दूर तक चले जा रहे हैं। आप उन फुटस्टेप पे चले जाते हैं, अब आपका पैर नहीं धंसता। वो जो करना था वो कर चुके थे, उन्होंने मट्टी को हमवार कर दिया था चल चल के लोगों ने। चनाचे वो बेहतरीन नक्शे कदम थे जिन पे आप चले और आपका रास्ता बड़ा आसान हो गया। चनाचे हमारे बुजुर्गों ने जो रास्ते, जिन रास्तों को अबूर किया था, जिन चीजों, जो कुछ उन्होंने उनसे सीखा, वो सारा इन किताबों में है। लिटरेसी का मतलब है एन एबिलिटी टू राइट रीड एंड काउंट। उन किताबों को आप पढ़ें, उन्हें समझें और उनसे वो तजर्बात जो बुजुर्गों ने किए थे आप बगैर तजर्बों के वो हासिल कर लें। फॉर एग्जाम्पल, एक तजर्बा है कि आपने देखना है कि पानी हाथ जलाता है, आप पानी बॉयल करते हैं और हाथ डालते हैं, नहीं, बुजुर्गों ने किताब में लिखा है, आप क्यों हाथ डालने का तकल्लुफ करते हैं? जब उन्होंने लिखा है किताबों में आपको नजर आ रहा है, यू डोंट टेक रिस्क। जो तजर्बा आपके बुजुर्गों ने किया आप उससे आगे चलना है आपको। तो लिटरेसी का मकसद यह है कि आपकी एबिलिटी ऐसी हो जाए कि आप उससे फायदा उठा सकें। इस वक्त दुनिया में बड़ी अजीब सी सूरत है, पूरी दुनिया लगी हुई है कि लोग पढ़ जाएं, सीख जाएं, उन्हें पता चल जाए कि दुनिया में क्या हो रहा है। और ये तभी हो सकता है अगर आप लिटरेट हो। चुनाचे दुनिया कोशिश कर रही है कि लोग कुछ ना कुछ जाने, लिटरेट हो जाए। आजकल अमेरिका वगैरह में एक मैट्रिक का लेवल होता है, यूरोप में भी ऑलमोस्ट उस लेवल के हिसाब से अगर देखें तो लिटरेसी रेट जो है ना
throughout. That is more than 90%. America में 99 point something है, Canada में इतना है. Even मशरक के मुकाबले में आप ये हमारे श्रीलंका में 90 से अभाव है, बांग्लादेश 90 के लगभग है, पाकिस्तान में अलबत्ता गवर्नमेंट तो कहती है मोर देन 60% है. अच्छा, लेकिन आजाद हल्के ये कहते हैं कि इट इज बिटवीन 50 and 60. उसमें भी फर्क है हमारे, वो मैट्रिक लेवल तक का बंदा कहते हैं लिटरेट. हमारे पहले ये था कि कोई बंदा अगर 2-3 मिनट पर जोर लगा के दस्तखत कर ले तो इज लिटरेट. फिर वो डेफिनेशन बदली, फिर बदली 2-3 दिन. अब जो डेफिनेशन है, हर वो बंदा जो एक पैराग्राफ पढ़ सकता है 5-6 लाइनों का, लिख सकता है और थोड़ी सी काउंटिंग जानता है, इज लिटरेट. उस हिसाब से हम गवर्नमेंट के बकौल प्लस 60 हैं, आजाद हल्के कहते हैं कि लेस देन, लिटल लेस देन 60, बहरहाल 60 के लगभग है. अच्छा, लिटरेसी हमें नॉलेज देती है. नॉलेज क्या होता है? इट इज बॉडी ऑफ इंफॉर्मेशन, मालूमात का खजाना. दिस इज कॉल्ड नॉलेज. नॉलेज के सोर्सेज जो है वो तीन तरह के. सबसे पहला सोर्स जो है नॉलेज का, वो रिवील्ड नॉलेज है. रिवील्ड क्या होता है? इंग्लिश के लफ्ज में शायद आपको प्रॉब्लम आए, उर्दू में बड़ी सिंपल सी बात है. वही रिवील्ड नॉलेज वो नॉलेज है जो रब्बुल इज्जत अपने मखसूस बंदों के जरिए इंसान को अता करता है. इस नॉलेज को उसी तरह हक और सच जानना आपके ईमान का हिस्सा. इसको आप थोड़ा सा एक्सप्लेन तो कर सकते हो, इसको चेंज नहीं किया जा सकता. तो ये रिवील्ड नॉलेज है. दूसरा नॉलेज एक्सपेरिमेंटल नॉलेज, जो तजर्बात से हासिल होता है, मुशाहदात से हासिल होता है. इसे साइंटिफिक नॉलेज भी कहते हैं, सेम थिंग. तो दूसरा नॉलेज है एक्सपेरिमेंटल नॉलेज. तीसरा आपका रिवील्ड नॉलेज है, तीसरा आपका रैशनल नॉलेज है. रैशनल नॉलेज पहला रिवील्ड इलामी, दूसरा एक्सपेरिमेंटल तजर्बाती, तीसरा रैशनल. ऐसा नॉलेज जो फहमो फरासत से हासिल होता है, अकल और शऊर के इस्तेमाल से हासिल होता है, सोच विचार से हासिल होता है. दैट इज कॉल्ड रैशनल नॉलेज. आपको दो बंदे मिले, एक ने बड़े आराम से दावा किया कि आम एमएससी, इसका मतलब है उसने मास्टर किया हुआ है एक साइंटिफिक नॉलेज. अगले दिन एक मिलता है, वो कहता है आई एम एमए, मास्टर ऑफ आर्ट्स, उसने एक रैशनल नॉलेज में मास्टर किया हुआ है, अरबी में, फारसी में. शेर एक्सप्लेन करने है ना, कहीं कोई चीज देखी उसका अफसाना बना लिया, दिमाग इस्तेमाल किया है ना. तो ये रैशनल नॉलेज है. तो रिवील्ड नॉलेज, एक्सपेरिमेंटल नॉलेज और रैशनल नॉलेज. वी आर कंसर्न विद एक्सपेरिमेंटल नॉलेज. एक्सपेरिमेंटल नॉलेज इज ऑल्सो कॉल्ड साइंस. सिंपल डेफिनेशन है, नॉलेज ऑब्टेन्ड थ्रू ऑब्जर्वेशंस एंड एक्सपेरिमेंट्स. मैंने अभी बात कही है कि आपको पानी उबालना है और देख रहे हैं कि ये तो हाथ जलाता है, ये तो आप तजर्बा करेंगे, लेकिन धूप में चलते हुए भी आपको अंदाजा हो रहा है कि हाथ जल रहा है. तेज धूप हो तो हाथ जलता है. तो ये मुशाहिदा आपने किया है धूप में जलने का, वो एक्सपेरिमेंट किया है. तो मैथमेटिक्स में, बल्कि पूरी साइंस में आपको दो चीजें मिलेंगी. एक वो चीजें जो हम प्रूव करते हैं, दोज आर एक्सपेरिमेंट्स. दूसरी वो चीजें हैं जो हम डिफाइन करते हैं मुशाहदे से, जो हासिल होती है ना उसे हम कुछ नाम दे देते हैं, दैट इज ऑब्जर्वेशन. तो डेफिनेशन डिपेंड्स अपॉन ऑब्जर्वेशंस एंड रेस्ट इज द एक्सपेरिमेंट. राइट, आगे चलते हैं मिशन. अब जो साइंस है इसकी बहुत सी ब्रांचेस है. वी आर कंसर्न विद ओनली वन ब्रांच, दैट इज मैथमेटिक्स. मैथमेटिक्स वो इल्म है जो हमें मेजर करना, काउंट करना, अरेंज करना, इस तरह की चीजें सिखाता है. इसकी डेफिनेशन जो आप कागज से पढ़ लेंगे, बड़ी सिंपल है कि ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स, ब्रांच ऑफ साइंस डीलिंग विद द लॉजिक ऑफ क्वांटिटी, शेप, चेंज, अरेंजमेंट,
is called mathematics. Its pure definition, a study of quantity, structure, shape or change, is called mathematics. Subject dealing in counting, arrangement, measurement or change is called mathematics. Tabdili kahin aati hai tabdili, uski jo study hai, it is mathematics. मैथमेटिक्स की महापर्दर बड़ी ब्रांचेज है, बहुत सारी ब्रांचेज है. फॉर एग्जाम्पल, सबसे पहली ब्रांच अरिथमेटिक, आम जो गिनती होती है दो चार छोटे छोटी कैलकुलेशन, दीज आर कॉल्ड अरिथमेटिक. सिंपल न्यूमेरिकल कैलकुलेशन, दीज आर कॉल्ड अरिथमेटिक. जैसे दो जमा दो चार, छः जरब तीन अठारह, बीस तकसीम चार पाँच. तो ज़रब, तकसीम, जमा, तफरीक, छोटी छोटी कैलकुलेशन जो है ना, वो जो सब्जेक्ट डील करता है ना, दैट इज कॉल्ड अरिथमेटिक. ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स विच डील विद सिंपल न्यूमेरिकल कैलकुलेशन इज कॉल्ड अरिथमेटिक. अब ये सिंपल न्यूमेरिकल कैलकुलेशन जो है ना, ये बात के बाद बड़ी बड़ी हो जाती है, थोड़ी सी ज्यादा हो गई, ठीक है ना. फॉर एग्जाम्पल, आपको कहा जाता है कि यहाँ आप या माल्टों का ढेर लगा लें, जो बंदा आए दो दिए, अब एक आया दो, दूसरा आया आप कहते हैं अब चार हो गया, तीसरा आया आप कहते हैं छह हो गया, आठ हो गया, दस हो गया, ये तो जमा करते जा रहे हैं आप. लेकिन आप फार्मूला बना लेते हैं कि बंदे गिन लेते हैं कितने बंदे हैं, आप कहते हैं पचास अरब दो सौ. आपको एक फार्मूला मैंने बना दिया, फिफ्टी एक्स इज इक्वल टू, ओ सॉरी, टू इंटू एक्स इज इक्वल टू, आपने एक्स क्या है, बंदों की तादाद है, एक्स आर्बिट्ररी एक नंबर है, वो तादाद को जाहिर कर रहा है, ठीक है. ये मैं फिर आर्बिट्ररी एक्सप्लेन करूंगा, फिलहाल इतना याद रखें कि फर्जी नंबर है, एक्स, एक्स नाम दे दिया तादाद को. तो दस बंदे आए, आपने बीस दे दिए, पचास आए तो पचास जरब दो सौ दे दिए, डेढ़ सौ बंदा आ गया तो डेढ़ सौ जरब दो, वो एक फार्मूला बन गया. तो सिंपल नंबरिक कैलकुलेशन जब बड़ी हो जाती है तो उसकी हम फार्मूलेशन करते हैं, उसके लिए हम रूल्स को बना लेते हैं. तो वो सब्जेक्ट जो उन रूल्स और फार्मूलों को डील करता है ना, दैट इज कॉल्ड अलजेब्रा. द ब्रांच ऑफ मैथमेटिक्स विच डील इन रूल्स एंड फार्मूले रिगार्डिंग सिंपल न्यूमेरिकल कैलकुलेशंस इज कॉल्ड अलजेब्रा. अलजेब्रा के साथ ज्योमेट्री एक बड़ा मशहूर सब्जेक्ट है, जियो जमीन, मेट्री मेजरमेंट से है, जमीन की मेजरमेंट ज्योमेट्री होती है. हम जो करेंगे वो कैलकुलस है, जमीन घूम रही है, जय बड़े गाड़ियां चल रही हैं, कोई मैं मूव कर रहा हूँ, कुछ लम्हा लम्हा एक चेंज आती है, मूवमेंट है. तो हर मूवमेंट में जो चेंज आ रही है, उस चेंज को और मूवमेंट को जो सब्जेक्ट डील करता है, दैट इज कॉल्ड कैलकुलस. The subject which deal with the motion of particles and change, that is called calculus. अच्छा, अब calculus की भी कई branches हैं. सबसे मशहूर branch इसकी है differentiation. Differentiation क्या चीज है? It is the rate of, the average rate of change. Change का जो rate है उसको डिस्क्राइब करने के लिए जो सब्जेक्ट हम यूज करते हैं, दैट इज कॉल्ड डिफरेंशिएशन. द प्रोसेस ऑफ फाइंडिंग डेरिवेटिव इज कॉल्ड डिफरेंशिएशन, वेयर डेरिवेटिव इज द रेट एट विच ए फंक्शन चेंजेस. और आखिरी डेफिनेशन बड़ी सिंपल है, वो है इंटीग्रेशन. इंटीग्रेशन इनवर्स प्रोसेस. आपने इस चीज की डिफरेंशिएशन की, ये आ गई, इसको वापस ले गए, दिस इज इंटीग्रेशन. तो इनवर्स प्रोसेस ऑफ डिफरेंशिएशन इज कॉल्ड इंटीग्रेशन. इसके अलावा मुख्तलिफ ब्रांचेज हैं, यहाँ जो आएगी उसी हिसाब से मैं डिस्कस कर लूंगा. ट्रिग्नोमेट्री बड़ी मशहूर है, ट्राइगोनोमेट्री. ट्राई तीन, गोनो एंगल्स, मेट्री मेजरमेंट, तीन एंगल जिस शक्ल के हों उसकी मेजरमेंट. अब एंगल की भी डेफिनेशन, तो ये लंबा एक काम है. तो फिलहाल यहीं तक मैं ख़त्म कर रहा हूँ. उम्मीद है आपको बातें समझ आई होंगी. मेरा व्हाट्सएप नंबर 03024294269 टेट्रा सिक्स फिर नोट कर लें,
और कोई प्रॉब्लम हो तो यू मे टॉक टू मी एट एनी टाइम, नो रिस्ट्रिक्शन एट ऑल. अल्लाह हाफिज़.